Welcome to the channel Pupil Teacher. Today we will discuss about the marathon series of business environment. Unit 1. The first unit contains the matter about the concept and nature of business environment. Business organization has to interact and transact with its environment. Business organizations जो होते हैं उन्हें interact करना पड़ता है अपने environment से भी. Hence, both the business and environment are totally interrelated and mutually interdependent. बिजनेस और इन्वायरमेंट एक दूसरे से इंटर रिलेटेड होते हैं और इंटरडिपेंडेंट होते हैं. बिजनेस इन्वायरमेंट रिफर्स टू दोज एस्पेक्ट ऑफ द सराउंडिंग बिजनेस इंटरप्राइज विच इफेक्ट और इन्फ्लुएंस इट्स ऑपरेशन एंड डिटरमाइन इट्स इफेक्टिवनेस. बिजनेस इन्वायरमेंट हम ये कह सकते हैं कि वो सराउंडिंग होता है जिस बिजनेस इंटरप्राइज का जो भी इफेक्ट करता है हमारे बिजनेस को. According to Keith Davis, business environment is the aggregate of all condition, events and influence that surrounds and affect it. Business environment एक aggregate है उन सारी conditions का, events का, जो कि influence करते हैं और affect करते हैं हमारे business को. The business environment is always changing. Business environment हमेशा change होता रहता है और uncertain होता रहता है. It is because of dynamism of environment. और ये सब एक dynamism of environment की वजह से, क्योंकि environment में day by day changes आते रहते हैं. As it is already said that the business environment is the sum of all the factors outside the control of management of a company. जैसा कि कहा जाता है कि business environment में वो सारे factors आते हैं जो कि management के control में नहीं होते हैं किसी भी company के. The factors which are constantly changing and they carry with them both opportunities and risk. And ये जो factors होते हैं ये constantly change होते रहते हैं और इनमें opportunities भी होती हैं और risk भी होता है. Then nature of business. Complex. Business environment is compound in nature. Business environment हमारा compound होता है nature में, यानी कि काफ़ी बड़ा होता है. Environment consists of a number of factors, events, conditions and influence arising from different sources which impact business, thus making the business complex. Environment में बहुत सारे number of factors आते हैं, events आते हैं, conditions आती हैं जो कि influence करती हैं हमारे business को. Then interdependence. Environment of the business is made of social, economic, legal, cultural and technological and political factors. जो इन्वायरमेंट है बिजनेस का वो सोशल, इकोनॉमिक, लीगल, कल्चरल, टेक्नोलॉजिकल और पॉलिटिकल फैक्टर्स से बना हुआ है और ये फैक्टर एक दूसरे पे इंटरडिपेंडेंट है. डायनेमिक. बिजनेस इन्वायरमेंट इज़ कॉन्स्टेंटली चेंजिंग प्रोसेस. बिजनेस इन्वायरमेंट एक चेंजिंग प्रोसेस है. बिजनेस इन्वायरमेंट इज़ डायनेमिक एज इट कीप्स ऑन चेंजिंग इन टर्म्स ऑफ टेक्नोलॉजिकल इम्प्रूवमेंट. बिजनेस इन्वायरमेंट हमारा डायनमिक है क्योंकि ये चेंज होता रहता है इन, जैसे कि टेक्नोलॉजी जो है वो डे बाय डे हमारी अपग्रेड होती रहती है. शिफ्ट इन कंज्यूमर प्रेफरेंस, कंज्यूमर्स की प्रेफरेंसेस चेंज होती रहती हैं और न्यू कॉम्पिटिटिव मार्केट्स आ जाती हैं बिजनेस इन्वायरमेंट में. देन इंटर रिलेटेडनेस. द डिफरेंट फैक्टर ऑफ बिजनेस इन्वायरमेंट आर कोरिलेटेड. जो डिफरेंट फैक्टर्स होते हैं बिजनेस इन्वायरमेंट में वो एक दूसरे से कोरिलेटेड होते हैं. For example, let us suppose that there is a change in the import-export policy with the coming of a new government. नए government के आने की वजह से changes हो जाते हैं import-export policy में. Then impact. Business environment has both long-term and short-term impact. Business environment के दोनों long-term और short-term impacts होते हैं. Uncertainty. Business environment largely uncertain होता है, बहुत difficult होता है कि अपने future की अपने future का prediction कर पाना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है. देन सिग्निफिकेंस. कस्टमर फोकस. इन्वायरमेंटल अंडरस्टैंडिंग मेक्स द मैनेजमेंट सेंसिटिव टू द चेंजिंग नीड्स एंड एक्सपेक्टेशंस ऑफ कंज्यूमर्स. बिजनेस इन्वायरमेंट के चेंज होने से जो मैनेजमेंट होता है उससे कंज्यूमर के प्रेफरेंसेस जो हैं, उनकी जो एक्सपेक्टेशंस हैं उन्हें ध्यान रखना चाहिए. देन स्ट्रैटेजी फॉर्मुलेशंस की, आपको किस स्ट्रैटेजी के थ्रू अपने अपने बिजनेस को रन करना चाहिए. देन पब्लिक इमेज. पब्लिक इमेज एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट डालता है आपकी गुडविल पे. अगर आपकी पब्लिक इमेज अच्छी है तो आपकी गुडविल अच्छी इम्प्रूव रहेगी. कंटिन्यूस लर्निंग. गिविंग डायरेक्शन फॉर ग्रोथ. चेंज एजेंट. देन माइक्रो एंड द मैक्रो लेवल इन्वायरमेंट.
एवरी बिजनेस इज़ अफेक्टेड बाय अ मेरिट ऑफ फैक्टर्स, हर एक बिजनेस बहुत सारे फैक्टर्स से अफेक्ट होता है. अदर वर्ड्स में कहें तो एक ऑर्गेनाइजेशन आज सच कैन नेवर एग्जिस्ट एंड ऑपरेट इन अ वैक्यूम. इट इज़ अ पार्ट ऑफ अ लार्ज एंटिटी नोन एज द बिजनेस एनवायरमेंट. सो इस एनवायरमेंट को दो कैटेगरीज में डिवाइड करा गया है, एक माइक्रो एनवायरमेंट एंड द सेकेंड वन इज़ मैक्रो एनवायरमेंट. माइक्रो एनवायरमेंट इज़ बेसिकली द एनवायरमेंट दैट हैज़ अ डायरेक्ट इम्पैक्ट ऑन योर बिजनेस. माइक्रो एनवायरमेंट वो एनवायरमेंट होता है जिसका डायरेक्ट इम्पैक्ट पड़ता है हमारे बिजनेस पे. इट इज़ रिलेटेड टू द पर्टिकुलर एरिया वेयर योर कंपनी ऑपरेट्स, और वो उस पर्टिकुलर एरिया में होता है जहाँ पे आपकी कंपनी ऑपरेट कर रही होती है, डायरेक्टली अफेक्ट करता है आपके बिजनेस के प्रोसेस को. माइक्रो एनवायरमेंट में आपके कस्टमर्स आते हैं, सप्लायर्स, रीसेलर्स, कॉम्पिटिटर्स एंड द जनरल पब्लिक. देन नेक्स्ट वन इज मैक्रो एनवायरमेंट. द मैक्रो एनवायरमेंट इज मोर जनरल. इट इज़ द एनवायरमेंट इन द इकोनॉमी इटसेल्फ. इट हैज़ एन इफेक्ट ऑन हाउ ऑल बिजनेस ग्रुप ऑपरेट. माइक्रो एनवायरमेंट का इफेक्ट डायरेक्टली आपके बिजनेस पे नहीं होता, ये इफेक्ट्स हर एक बिजनेस ग्रुप पे होता है जो कि मार्केट में परफॉर्म कर रहे होते हैं. इट इज़ क्वाइट डायनामिक, डायनामिक होता है, और इसमें फैक्टर्स आते हैं लाइक डेमोग्राफिक फोर्सेस, टेक्नोलॉजिकल फैक्टर्स, नेचुरल एंड फिजिकल फोर्सेस, पॉलिटिकल एंड लीगल फोर्सेस, सोशल एंड कल्चरल फोर्सेस. सो माइक्रो एनवायरमेंट फैक्टर्स कौन कौन से हैं? तो पहला है कस्टमर, द काइंड ऑफ कस्टमर बेस दैट योर कंपनी अट्रैक्ट्स. कि आपकी कंपनी में इतनी ज़्यादा पोटेंशियल होनी चाहिए कि वो कस्टमर्स को अपनी तरफ, अपने गुड्स की तरफ अट्रैक्ट कर सके, एज वेल एज द रीजनिंग बिहाइंड परचेजिंग योर प्रोडक्ट, एज वेल एज रीज़न भी होना चाहिए कि वो आपके प्रोडक्ट को परचेज क्यों कर रहे हैं और क्यों वो उन्हें हाईली इफेक्ट कर रहा है. देन इम्पॉर्टेंट फैक्टर रिलेटेड टू कस्टमर्स आर स्टेबिलिटी ऑफ डिमांड, प्रॉस्पेक्ट ऑफ सेल ग्रोथ, रिलेटिव प्रॉफिटेबिलिटी, इंटेंसिटी ऑफ कॉम्पिटिशन. देन नेक्स्ट वन इज सप्लायर. इफ़ अ सप्लायर ऑफ अ पर्टिकुलर प्रोडक्ट इज़ द लार्जेस्ट और इवन द ओनली वन, अगर सप्लायर उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट का सबसे बड़ा है और खाली एक ही सप्लायर है, दे आर सर्टेनली गोइंग टू हैव अ बिग इन्फ्लुएंस ऑन हाउ सक्सेसफुल योर बिजनेस इज. तो उसका एक बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ता है अपने आपके बिजनेस पे. तो सप्लायर्स आर एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट फैक्टर. सप्लायर एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट फैक्टर है. देन है आपका रीसेलर्स. इफ़ यू डिसाइड टू सेल योर प्रोडक्ट वाइस वर्सा अ थर्ड पार्टी, अगर आप ये डिसाइड कर रहे हैं कि आप अपने प्रोडक्ट को किसी थर्ड पार्टी को रीसेल करेंगे, अ मिडल मैन सच एज होल सेलर्स एंड रिटेलर्स, देन द सक्सेस ऑफ योर मार्केटिंग इज गोइंग टू बी हाईली डिपेंडेंट ऑन देम. तो आपकी बिजनेस की जो सक्सेस है वो आपके होल सेलर्स और रिटेलर्स पे हाईली डिपेंड करेगी. इफ लेट्स से अ सर्टेन रिटेल सेलर्स हैज़ अ स्ट्रॉन्ग रेपुटेशन, इट विल पास ऑन टू योर प्रोडक्ट. बहुत सारे रिटेलर्स होते हैं जिनकी स्ट्रॉन्ग रेपुटेशन होती है. लिंक बिटवीन यू एंड द कस्टमर आर इम्पॉर्टेंट इन टर्म्स ऑफ दीज फैक्टर्स लाइक प्रमोशन, सेल, डिस्ट्रीब्यूशन, मार्केटिंग, फाइनेंशियल मेडिटेशन एक्सेट्रा. देन कॉम्पिटिटर्स. द थ्री फैक्टर्स दैट मैटर इन द केस आर डिज़ायर कॉम्पिटिशन, प्रोडक्ट फ्रॉम कॉम्पिटिशन, ब्रांड कॉम्पिटिशन. देन द जनरल पब्लिक. देन मैक्रो एनवायरमेंट फैक्टर्स. फर्स्ट इज इकोनॉमिक फैक्टर. बेसिकली द वेरी इंपॉर्टेंट ऑफ द इकोनॉमी कैन हैव एन इफेक्ट ऑन टू एसेंशियल एस्पेक्ट्स. इकोनॉमिक फैक्टर का आपके दो एसेंशियल उस पर इफेक्ट पड़ता है, योर कंपनीज लेवल ऑफ प्रोडक्शन एंड द डिसीजन मेकिंग प्रोसेस ऑफ योर कस्टमर. कि आपके कंपनी का लेवल ऑफ प्रोडक्शन पर इफेक्ट पड़ेगा और क्या कस्टमर आपका डिसीजन लेता है कि उसे आपका प्रोडक्ट चूज़ करना है कि नहीं करना है. सम एग्जाम्पल्स लाइक इंटरेस्ट रेट, एक्सचेंज रेट, रिसेशन, इन्फ्लेशन, टैक्सेस, डिमांड एंड सप्लाई. देन डेमोग्राफिक फोर्सेस. ईच एंड एवरी कंक ऑफ द मार्केट इज़ अफेक्टेड बाय यूनिवर्सल डेमोग्राफिक फोर्सेस. हर एक मार्केट आपकी इफेक्ट होती है यूनिवर्सल डेमोग्राफिक फोर्सेस की वजह से, लाइक एज, एजुकेशन लेवल, कल्चरल कैरेक्टरिस्टिक्स, कंट्री, रीजन, लाइफ स्टाइल एंड सो ऑन. देन टेक्नोलॉजिकल फैक्टर्स. हमारी टेक्नोलॉजी डे बाय डे अपग्रेड होती रहती है और इसका भी एक बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ता है हमारे बिजनेस में अगर हम टेक्नोलॉजी से अपग्रेडेड नहीं है तो.
then natural and the physical forces. Every business must also take into account the very planet and its resources. There are those that can be renewed, such as forest and agriculture products, and those that can't, such as coal and mineral. Political and the legal forces. Social and the cultural forces. टेक्निक ऑफ इन्वायरमेंटल एनालिसिस की कौन कौन सी टेक्निक्स हैं इन्वायरमेंटल एनालिसिस की? तो पहला है ईटॉप. ईटॉप स्टैंड फॉर इन्वायरमेंटल थ्रेट अपॉर्चुनिटी प्रोफाइल एनालिसिस. इज कंसीडर्ड एज अ यूजफुल डिवाइस दैट फैसिलिटेट एन असेसमेंट ऑफ इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू द इन्वायरमेंट एंड ऑल्सो इन डिटरमाइनिंग द रिलेटिव सिग्निफिकेंस ऑफ एक्सटर्नल इन्वायरमेंट थ्रेट्स and opportunities of systematically evaluate environmental scanning. ETOP हमारा help करता है ये facilitate करने में कि environmental scanning करने में हमें बहुत ज़्यादा helpful होता है और हम divide करते हैं environment को different sections में. ETOP analysis help करता है analyze करने में कि impact क्या पड़ेगा इन सारी situations का हमारे organization पे. ये based करता है हमारे कुछ environmental opportunities पे. स्टेप्स इन्वॉल्व इन द प्रिपरेशन कि कौन कौन से स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं ईटॉप की प्रिपरेशन में. डिवाइडिंग द इन्वायरमेंट इनटू डिफरेंट सेक्टर्स, पहले हम इन्वायरमेंट को डिफरेंट सेक्टर्स में डिवाइड करते हैं. देन एनालाइज करते हैं इम्पैक्ट ऑफ ईच सेक्टर ऑन ऑर्गेनाइजेशन की हर एक सेक्टर का क्या इम्पैक्ट पड़ेगा ऑर्गेनाइजेशन पे. सब डिवाइड करते हैं हर एक इन्वायरमेंट फैक्टर को सब फैक्टर्स में. देन एनालाइज करते हैं इम्पैक्ट ऑफ हर एक सब फैक्टर का. देन प्रिपेयर करते हैं एक समरी टू शो अ मेजर फैक्टर फॉर द सेक ऑफ सिंप्लिसिटी. फॉर एग्जाम्पल ईटॉप इन्वॉल्व डिवाइडिंग द इन्वायरमेंट इंटू डिफरेंट सेक्टर्स. ईटॉप इन्वॉल्व करता है कि हम इन्वायरमेंट को डिफरेंट सेक्टर्स में डिवाइड करते हैं. फॉर एग्जाम्पल जी ई ऑयल एंड गैस एज एन एग्जिस्टिंग ऑर्गेनाइजेशन इन दिस सेक्टर रिक्वायर्स टू स्कैन द इन्वायरमेंट फ्रॉम एन इंडस्ट्री परस्पेक्टिव. ओ एंड जी इंडस्ट्री इज डिवाइडेड इंटू थ्री मेजर सेक्टर्स upstream, midstream and downstream. Need of ETOP helps organization to identify opportunities and threats. ETOP help करता है organization को कि वो अपनी opportunities को जान सकें और अपने threats को जान सकें. To consolidate and strengthen organization position help करता है organization को एक high level तक पहुँचाने में. Provides the strategies of which sector have a favorable impact on the organization कि किस सेक्टर का कितना फेवरेबल इम्पैक्ट पड़ रहा है ऑर्गेनाइजेशन पे. हेल्प इन फॉर्मुलेटिंग अप्रोप्रिएट स्ट्रैटेजी. हेल्प इन फॉर्मुलेटिंग स्वैट एनालिसिस. एंड देन ईटॉप के बाद हम स्वैट एनालिसिस भी कर सकते हैं. देन कौन कौन से इन्वायरमेंटल फैक्टर्स होते हैं? तो पहला है पॉलिटिकल. इसमें आपका इंटरनेशनल ट्रेड और टैक्सेशन पॉलिसी आता है. देन इकोनॉमिक फैक्टर, इंटरेस्ट रेट, एक्सचेंज रेट, नेशनल इनकम, इन्फ्लेशन, अनएम्प्लॉयमेंट. सोशल फैक्टर, एटीट्यूड्स ऑफ वर्क, इनकम डिस्ट्रीब्यूशन. टेक्नोलॉजिकल फैक्टर, ग्लोबल वार्मिंग, इन्वायरमेंटल इश्यूज. लीगल फैक्टर, कॉम्पिटिशन लॉ, हेल्थ एंड सेफ्टी, एम्प्लॉयमेंट लॉ. ईटॉप विद इम्पैक्ट. इन्वायरमेंटल सेक्टर्स, इकोनॉमिक सेक्टर, नेचर ऑफ इम्पैक्ट. इकोनॉमी स्लो डाउन, इंक्रीज इन इंटरेस्ट रेट, मार्केट लेस ग्रोथ इन डिमांड इन डोमेस्टिक मार्केट. इंटरनेशनल पॉलिटिकल, थ्रेट ऑफ चाइनीज सब्स्टिट्यूशन, नो पॉलिटिकल इम्पैक्ट. देन नेक्स्ट वन इज स्वैट एनालिसिस. स्वैट एनालिसिस स्टैंड्स फॉर स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी एंड थ्रेट एनालिसिस. स्वैट एनालिसिस हमारा स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी एंड थ्रेट एनालिसिस होता है बिजनेस इन्वायरमेंट का. स्ट्रेंथ एंड वीकनेस आर एन ऑर्गेनाइजेशंस इंटरनल फैक्टर. स्ट्रेंथ एंड वीकनेस हमारे ऑर्गेनाइजेशन के इंटरनल फैक्टर्स होते हैं एंड थ्रेट एंड अपॉर्चुनिटी हमारे बिजनेस के एक्सटर्नल फैक्टर्स होते हैं. प्रोसेस ऑफ स्वैट एनालिसिस इंक्लूड करता है एक सिस्टमेटिक एनालिसिस ऑफ फैक्टर्स कि हम ये जान सकें कि मार्केट की स्ट्रैटेजी क्या है. एक टूल है जो कि हेल्प करता है ऑर्गेनाइजेशन को फॉर ऑडिटिंग पर्पस टू फाइंड
इट्स डिफरेंट की प्रॉब्लम्स एंड इश्यूज़, कि हम अपने प्रॉब्लम्स जान सकें, अपने इश्यूज़ जान सकें. स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी एंड थ्रेट, दीज आर आइडेंटिफाइड थ्रू इंटरनल एंड एक्सटर्नल इन्वायरमेंट एनालिसिस. इंटरनल इन्वायरमेंट एनालिसिस स्कैनिंग में आपका आता है स्ट्रेंथ. द स्ट्रेंथ ऑफ एनी ऑर्गेनाइजेशन इज रिलेटेड टू इट्स कोर कॉम्पिटेंसीज, दैट इज एफिशिएंट रिसोर्सेज और टेक्नोलॉजी और स्किल और एडवांटेजेस ओवर इट्स कॉम्पिटिटर्स. स्ट्रेंथ किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का वो पार्ट होता है कि ऐसी कौन सी स्पेशलिटी है उनके उनकी टेक्नोलॉजी में, उनकी स्किल्स में, जो कि उन्हें बेहतर बनाता है उनके अदर कॉम्पिटिटर्स से. द फर्म स्ट्रेंथ आर इट्स रिसोर्सेज, फर्म की स्ट्रेंथ उसके रिसोर्सेज होते हैं. देन नेक्स्ट वन इज़ वीकनेस. वीकनेस आर द क्वालिटीज़ दैट प्रिवेंट अस फ्रॉम अकम्पलिशिंग आर मिशन एंड अचीविंग आर फुल पोटेंशियल. वीकनेस वो क्वालिटी होता है जिससे हम अपना फुल पोटेंशियल जो है वो अचीव नहीं कर पाते हैं. दीज वीकनेस डिटेरियोरेट इन्फ्लुएंस ऑन द ऑर्गेनाइजेशन सक्सेस एंड ग्रोथ. और इन वीकनेस का हमारी ऑर्गेनाइजेशन की सक्सेस और ग्रोथ पे बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है. देन एक्सटर्नल इन्वायरमेंट एनालिसिस स्कैनिंग अपॉर्चुनिटीज. एन अपॉर्चुनिटी ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन इन्वायरमेंट इज कंसीडर्ड एज इट्स मोस्ट फेवरेबल सिचुएशन. अपॉर्चुनिटीज किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए सबसे ज़्यादा फेवरेबल सिचुएशंस मानी जाती हैं. ये वो सर्कमस्टांसेस होते हैं जहाँ पे एक्सटर्नल बिजनेस कैन बिकम एन एडवांटेज टू द ऑर्गेनाइजेशन की. ऑर्गेनाइजेशन शुड बी केयरफुल एंड रिकॉग्नाइज द अपॉर्चुनिटी. ऑर्गेनाइजेशन को केयरफुल रहना चाहिए और अपॉर्चुनिटी को पहचानना चाहिए कि वो क्या उनके लिए अच्छी है या ख़राब है. देन थ्रेट्स. थ्रेट्स ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन आर करेंट और फ्यूचर अनफेवरेबल सिचुएशन. थ्रेट किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की करेंट या फ्यूचर अनफेवरेबल सिचुएशंस हो सकती हैं जो कि एक्सटर्नल इन्वायरमेंट की वजह से अकर करती हैं. थ्रेट्स अराइज व्हेन कंडीशन इन एक्सटर्नल इन्वायरमेंट जियोपोलिटिक्स एंड द रिलायबिलिटी एंड प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ ऑर्गेनाइजेशन बिजनेस. थ्रेट्स आर अनकंट्रोलेबल. थ्रेट्स अनकंट्रोलेबल होते हैं. व्हेन अ थ्रेट कम्स द स्टेबिलिटी एंड सर्वाइवल कैन बी एट स्टेक. देन लिमिटेशंस. प्राइस इंक्रीज, इनपुट एंड रॉ मटेरियल, गवर्नमेंट लेजिस्लेशन, इकोनॉमिक एनवायरनमेंट एक्सेट्रा. देन नेक्स्ट वन इज क्वेस्ट एनालिसिस. क्विक एनवायरनमेंट स्कैनिंग टेक्निक दैट इज डिजाइंड टू असिस्ट विद ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रेटजीज बाय कीपिंग एडहेरेंस टू चेंज एंड इट्स इम्प्लीकेशन. Steps involve the process of environment scanning starts with the observation of the organization events and trends by strategies. Quest factor. Current environmental condition, explain purpose, review future, define scope, identifying key services. Then the next unit, the unit 2, it contains some material about the competition law, FEMA, SEBI, etc. Competition Act 2002. The first one is MRTP Act. Monopolies and Restricted Trade Practices Act 1969. MRTP Act 1969 mein aaya. This act was enacted to prevent the concentration of economic power to common determinant. Ye act kehta hai ki hamari मार्केट में किसी एक की मोनोपोली नहीं होनी चाहिए. एंड द प्रोविजन ऑफ मोनोपोलिस्टिक एंड रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिसेस एंड मैटर कनेक्टेड देयर विद इट. एमआरटीपी एक्ट वाज इंट्रोड्यूस्ड टू प्रोवाइड दैट द ऑपरेशन ऑफ द इकोनॉमिक सिस्टम डज नॉट रिजल्ट इन द कंसंट्रेशन ऑफ इकोनॉमिक पावर इन हैंड ऑफ फ्यूज. एमआरटीपी एक्ट कहता है कि जो मार्केट का जो की जो इकोनॉमिक पावर है वो कुछ लोगों के हाथ में नहीं होनी चाहिए. लाइक किसी भी एक बिजनेस की मोनोपोली नहीं होनी चाहिए. थ्रू दिस आर्टिकल एन ओवरव्यू ऑफ द एमआरटीपी एक्ट हैज़ बीन डन इंक्लूडिंग द साइलेंट फीचर्स, द इम्पॉर्टेंट प्रोविजन, द अमेंडमेंट विच हैव बीन मेड ओवर द ईयर्स. इस आर्टिकल एमआरटीपी के अंदर बहुत सारे साइलेंट फीचर्स आते हैं, इम्पॉर्टेंट प्रोविजन्स आते हैं, अमेंडमेंट्स आते हैं जो कि लिए गए थे to ensure that the operation of the economic system does not result in the concentration of economic power in hand of few. जैसा कि अभी बताया कि MRTP Act ये कहता है कि जो economic power है वो कुछ लोगों के हाथ में नहीं होना चाहिए.
टू प्रोवाइड फॉर द कंट्रोल ऑफ मोनोपोलीज, कि मोनोपोली का कंट्रोल नहीं होना चाहिए, टू प्रोहिबिट मोनोपोलिस्टिक एंड रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिसेस, कि हम मोनोपोलिस्टिक और रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिसेस को हटा सके. MRTP एक्ट एक्सटेंड टू द होल ऑफ इंडिया एक्सेप्ट जम्मू कश्मीर. MRTP एक्ट हमारा पूरी इंडिया में लगता है एक्सेप्ट जम्मू एंड कश्मीर. अनलेस द सेंट्रल गवर्नमेंट अदरवाइज डायरेक्ट दिस एक्ट शैल नॉट अप्लाई टू एनी अंडरटेकिंग ओन्ड और कंट्रोल्ड बाय द गवर्नमेंट कंपनी. कोई भी अंडरटेकिंग हो या हो वो कंट्रोल करी जाएगी गवर्नमेंट कंपनी के थ्रू. एनी अंडरटेकिंग ओन्ड और कंट्रोल्ड बाय द गवर्नमेंट एनी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन. स्कोप एंड फीचर्स. एम ऑफ द एक्ट. MRTP एक्ट केम इन टू एग्जिस्टेंस ऑन 1 June 1970. The law was enacted with the sole aim of achieving the largest possible production with least damage of people at large, with securing maximum benefit. Then the next topic is relationship between business and the government. कि business और government के बीच में क्या relationship होता है. Government or business institutions in a country in many ways are interrelated and interdependent on each other. Business और government एक दूसरे पर एक दूसरे से इंटर रिलेटेड है. इन टुडेज ग्लोबल इकोनॉमी बिजनेस मैन एंड एंटरप्रेन्योर्स आर द ड्राइविंग फोर्सेज ऑफ इकोनॉमी. आज की इकोनॉमी में बिजनेस मैन और एंटरप्रेन्योर्स ड्राइविंग फोर्स हैं हमारी इकोनॉमी के. इन द प्लान्ड इकोनॉमी और इवन इन द मार्केट इकोनॉमी गवर्नमेंट होल्ड्स कंट्रोल ऑफ शेपिंग द बिजनेस एक्टिविटीज ऑफ अ कंट्री. जितनी भी बिजनेस एक्टिविटीज़ होती हैं वो सब कहीं ना कहीं गवर्नमेंट के अंडरटेकिंग में ही होती हैं, क्योंकि जब तक गवर्नमेंट पॉलिसीज़ नहीं बनाएगा कोई भी अपनी मोनोपोली नहीं कर सकता है. फॉर मेंटेनिंग अ स्टेडी एंड अपवर्ड इकोनॉमिक ग्रोथ द गवर्नमेंट मस्ट ट्राई टू मेक द एनवायरमेंट फॉर बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन सुटेबल. रोल ऑफ गवर्नमेंट टूवर्ड्स बिजनेस. क्या रोल होता है गवर्नमेंट का बिजनेस के टूवर्ड. बिजनेस एज अ बिजनेस प्रमोटर होती है, एज अ बिजनेस रेगुलेटर एंड एज अ बिजनेस केयर टेकर. प्रमोटर इंफ्रास्ट्रक्चर एंड मैन पावर डेवलपमेंट. गवर्नमेंट प्रोवाइड करता है फैसिलिटीज लाइक ट्रांसपोर्टेशन, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, कम्युनिकेशन, वेस्ट डिस्पोजल एक्सेट्रा. बिसाइड द गवर्नमेंट ऑल्सो कंडक्ट डिफरेंट एजुकेशनल एंड ट्रेनिंग प्रोग्राम्स फॉर द डेवलपमेंट ऑफ टेक्निकल एंड प्रोफेशनल मैन पावर इन नेशन. देन public enterprise. The government established different trading and manufacturing organization to deal with essential goods and services. Then political and the legal environments. The political environment. The country's political system integrates the various parts of its society into a viable functioning whole. Basic political ideologies. IDRA Act 1951. The Act extends to whole of India including the state of Jammu and Kashmir. IDRA हमारा जो Act है वो भी हमारे पूरे इंडिया में लगता है except Jammu and Kashmir, with a view to being under central and regulation of a number of important industries. IDRA Act 1951 was enacted to provide for the development and regulation of certain industries. कि हम development और कर सके इंडस्ट्रीज का. सेक्शन 2 ऑफ द एक्ट डिक्लेयर्स दैट इट इज एक्सपीडियंट इन द पब्लिक इंटरेस्ट एंड द यूनियन शुड टेक अंडर इट्स कंट्रोल द इंडस्ट्री स्पेसिफाइड इन फर्स्ट शेड्यूल ऑफ द एक्ट. ऑब्जेक्टिव टू टेक नेसेसरी स्टेप्स फॉर द रेगुलेशन एंड डेवलपमेंट ऑफ इम्पॉर्टेंट इंडस्ट्रीज. कि हम इम्पॉर्टेंट इंडस्ट्रीज का डेवलपमेंट कर सकें. टू रेगुलेट द पैटर्न एंड डायरेक्शन ऑफ इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट. स्कोप. देन फेमा एक्ट 1999. द फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999 इज एन एक्ट ऑफ द पार्लियामेंट ऑफ इंडिया टू कंसोलिडेट एंड अमेंड द लॉ रिलेटिंग टू फॉरेन एक्सचेंज विद द ऑब्जेक्टिव ऑफ फैसिलिटेटिंग एक्सटर्नल ट्रेड एंड पेमेंट एंड फॉर प्रमोटिंग द ऑर्डरली डेवलपमेंट एंड मेंटेनेंस ऑफ फॉरेन एक्सचेंज मार्केट इन इंडिया. Features, activities such as payment made to any person outside India or received from them along with the deals in foreign exchange and foreign securities restricted. The next one is SEBI. The Securities and Exchange Board of India is the regulatory body for securities and commodity market in India under the ownership of Ministry of Finance, Government of India.
It was established on 12 April 1988 and given statutory powers on 30 Jan 1992 through the SEBI Act 1992. टाइप एक रेगुलेटरी बॉडी है, हेडक्वार्टर मुंबई एंड द महाराष्ट्र. एम्प्लॉइज 867 प्लस. एजेंसी एग्जीक्यूटिव्स मधाबीपुरी बच चेयरमैन. नेशनल अपेक्स बॉडीज. फंक्शंस एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी. द कॉम्पिटिशन लॉ. द कॉम्पिटिशन एक्ट 2002 इज अ लॉ दैट गवर्न्स कमर्शियल कॉम्पिटिशन इन इंडिया. It replaced the erstwhile Monopolies and Restrictive Trade Practices Act 1969. History. The Monopolies Inquiry Commission was established in April 1964 under Justice K.C. Das Gupta, a Supreme Court judge. Acquisition, Cartel, Position. Unit 3 deals with the New Economic Policy. New Economic Policy. What is economic policy? It refers to the action that government take in the economic field. जो भी actions government लेता है economic field में उसे economic policy कहते हैं. Pre-1991 economic scenario in India. India economic policy after independence was influenced by colonial experience and by those leaders' exposure to Fabian socialism. Nehru and other leaders of independent India sought an alternative to the extreme variations of capitalism and socialism. Drawbacks of pre-1991 economic policy, license raj, import substitution, the 1991 economic reform, stabilization measure, structural measures, liberalization, was done in various sectors in following ways: deregulation of industrial sector, financial sector reform, tax reform, foreign exchange reform, trade and investment policy reform, privatization means the transfer of asset from public sector to private sector, helps in improving financial discipline and to facilitate modernization. Privatization helps in strong inflow of FDIs. Disinvestment, globalization, it is the process of international integration arising from interchange of word, views, products, ideas and mutual sharing in other aspects of culture. Outsourcing, a company hires regular service from external sources which was neither to provide it internally. Then next one is fiscal policy. Fiscal policy is the use of government revenue collection and expenditure to influence a country's economy. Types, two types, expansionary and contractionary. Expansionary fiscal policy. This policy is designed to boost the economy. It is mostly used in times of high unemployment and recession. Expansionary fiscal policy hum use karte hain unemployment ke time pe. It leads to the government lowering taxes and spending more. Ki government taxes ko kam kar deta hai aur spend karna zyada kar deta hai ki jo hamari general public hai wo demand karne lage zyada. Contractionary, as the term suggests, this policy is designed to slow economic growth. कि जब ज़्यादा पैसा हमारी इकोनॉमी में आ जाता है तो जो गवर्नमेंट है हमारी वो स्लो कर देती है इकोनॉमिक की ग्रोथ को, और हमारी फिस्कल पॉलिसी गवर्नमेंट बनाती है और मॉनेटरी पॉलिसी RBI बनाती है. फिस्कल पॉलिसी रिफर्स टू रेवेन्यू एंड एक्सपेंडिचर पॉलिसी ऑफ गवर्नमेंट. इसे बजटरी पॉलिसी ऑफ गवर्नमेंट भी कहते हैं क्योंकि ये करेक्ट करता है सिचुएशन ऑफ एक्सेस एंड डेफिशिएंट डिमांड इन द इकोनॉमी. कंपोनेंट्स, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर, इट इज़ द प्रिंसिपल कंपोनेंट ऑफ फिस्कल पॉलिसी, लाइक एक्सपेंडिचर ऑन पब्लिक वर्क प्रोग्राम, एक्सपेंडिचर ऑन एजुकेशन एंड पब्लिक वेलफेयर प्रोग्राम, एक्सपेंडिचर ऑन डिफेंस एंड कंट्री, एक्सपेंडिचर ऑन वेरियस टाइप्स ऑफ सब्सिडीज टू प्रोड्यूसर्स. देन टैक्सेस, टैक्सेस एक कंपल्सरी पेमेंट है जो कि गवर्नमेंट को देना पड़ता है हर एक हाउस होल्ड को, प्रोड्यूसिंग सेक्टर को. हम गवर्नमेंट टैक्स बर्डन इंक्रीज कर देती है हाउस होल्ड और प्रोड्यूसर्स पे, तो गवर्नमेंट रिड्यूस कर देती है परचेजिंग पावर इन द इकोनॉमी, और उसी तरह
टैक्स बर्डन को कम करके गवर्नमेंट इंक्रीज कर देती है परचेजिंग पावर को. देन पब्लिक बोरिंग एंड पब्लिक डेप्ट. बाय बोरिंग फ्रॉम पब्लिक द गवर्नमेंट क्रिएट्स पब्लिक डेप्ट. इन अ सिचुएशन ऑफ डेफिशिएंट डिमांड, डेफिशिएंट डिमांड के सिचुएशन में गवर्नमेंट रिड्यूस करती है बोरोइंग को पब्लिक से कि जो लोग हैं उनके पास ज़्यादा पैसा हो कि और एग्रीगेट एक्सपेंडिचर जो है वो हमारा हाई ही रहे. उसी तरफ ऑन द अदर हैंड जब सिचुएशन ऑफ एक्सेस डिमांड होती है गवर्नमेंट क्या करती है बोरोइंग को बढ़ा देती है और रेट ऑफ इंटरेस्ट एक अट्रैक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट देती है लेकिन हमारा एग्रीगेट एक्सपेंडिचर रिड्यूस कर जाता है बोरोइंग फ्रॉम आरबीआई. देन ऑब्जेक्टिव इज टू मेंटेन द कंडीशन ऑफ फुल एम्प्लॉयमेंट, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी एंड टू स्टेबलाइज द रोल ऑफ ग्रोथ. इंडस्ट्रियल पॉलिसी इन इंडिया सिंस इंडिपेंडेंस. इंडस्ट्रियल पॉलिसी 1991. द लॉन्ग अवेटेड लिबरलाइजेशन इंडस्ट्रियल पॉलिसी वॉज अनाउंस्ड बाई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इन 1991 इन मिस्ट ऑफ सेवर इकोनॉमिक स्टेबिलिटी इन कंट्री. ऑब्जेक्टिव वॉज टू रेज एफिशियंसी एंड एक्सेलरेट इकोनॉमिक ग्रोथ. फीचर्स डी रिजर्वेशन ऑफ पब्लिक सेक्टर, डी लाइसेंसिंग, डिस इन्वेस्टमेंट ऑफ पब्लिक सेक्टर, लिबरलाइजेशन ऑफ फॉरेन इन्वेस्टमेंट. देन नेक्स्ट टॉपिक इज बजट. बजट इज एन एस्टिमेशन ऑफ रेवेन्यू एंड एक्सपेंसेस ओवर अ स्पेसिफाइड फ्यूचर पीरियड ऑफ टाइम एंड इज यूटिलाइज बाय गवर्नमेंट, बिजनेस एंड इंडिविजुअल्स. बजट इज स्प्लिट इनटू टू पार्ट्स, रेवेन्यू बजट एंड द कैपिटल बजट. रेवेन्यू बजट को दो पार्ट में डिवाइड करा गया है, रेवेन्यू रिसिप्ट एंड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर. कैपिटल बजट को दो पार्ट में डिवाइड करा गया है, कैपिटल रिसिप्ट एंड कैपिटल एक्सपेंडिचर. कैपिटल रिसिप्ट इंक्रीज कर देते हैं हमारी लाइबिलिटी को और रिड्यूस कर देते हैं एसेट को. कैपिटल एक्सपेंडिचर लाइबिलिटीज डिक्रीज हो जाती हैं और एसेट्स इंक्रीज हो जाती हैं. रेवेन्यू रिसिप्ट ना तो हमारी लाइबिलिटी को बढ़ाता है और ना ही हमारे एसेट को रिड्यूस करता है. रेवेन्यू एक्सपेंडिचर शॉर्ट टर्म एक्सपेंसेस होते हैं यूज्ड इन करंट पीरियड और टिपिकली विद इन वन ईयर. टाइप्स ऑफ बजट, थ्री टाइप्स, सरप्लस, डेफिशिट एंड द बैलेंस्ड. सरप्लस बजट रिफर्स टू अ सिचुएशन जब जहाँ पर रेवेन्यू ज़्यादा होता है हमारा एक्सपेंडिचर से. डेफिशिट बजट जहाँ पे गवर्नमेंट जो है स्पेंड करती है ज़्यादा मनी टू कलेक्ट रेवेन्यू. अ डेफिशिट बजट इंक्रीज द लाइबिलिटी ऑफ गवर्नमेंट एंड रिड्यूसेस इट्स रिजर्व्स. बैलेंस्ड बजट जहाँ पे एक्सपेंडिचर और रेवेन्यू हमारा इक्वल होता है. देन टाइप्स ऑफ डेफिशिट, बजट डेफिशिट, रेवेन्यू डेफिशिट, फिजिकल डेफिशिट, प्राइमरी डेफिशिट एंड द इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिशिट. बजट डेफिसिट तब होता है जब हमारा एक्सपेंसेस हमारे रेवेन्यू से बढ़ जाते हैं. टोटल एक्सपेंस माइनस टोटल रिसिप्ट. फिस्कल डेफिसिट एक डिस्टिंक्शन है गवर्नमेंट के टोटल एक्सपेंडिचर और टोटल रिसिप्ट में उसकी बोरोइंग को हटा के. रेवेन्यू डेफिसिट सरप्लस होता है गवर्नमेंट के रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में ओवर रेवेन्यू रिसिप्ट. प्राइमरी डेफिसिट ग्रॉस फिस्कल डेफिसिट माइनस नेट इंटरेस्ट लायबिलिटीज. देन की फीचर्स ऑफ बजट, गोल ऑफ अमृतकाल, फोकस ऑन ग्रोथ एंड ऑल इंक्लूसिव वेलफेयर. फोकस करता है ग्रोथ और इंक्लूसिव वेलफेयर पे. प्रमोट करता है टेक्नोलॉजी इनेबल्ड डेवलपमेंट, एनर्जी ट्रांजिशन एंड क्लाइमेट एक्शन. पीएम गति शक्ति इंक्लूसिव डेवलपमेंट. पीएम गति शक्ति ड्राइवन बाय सेवन इंजन्स, रोड, रेलवेज, एयरपोर्ट्स, पोर्ट्स, मास ट्रांसपोर्ट, वाटरवेज, लॉजिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर, एग्रीकल्चर एंड फूड प्रोसेसिंग, एजुकेशन, हेल्थ, ऑल इंक्लूसिव वेलफेयर फोकस, प्रोडक्टिव एनहांसमेंट एंड इन्वेस्टमेंट, फाइनेंसिंग ऑफ इन्वेस्टमेंट, टैक्स प्रपोजल, रुपीज कम्स फ्रॉम, रुपीज गोज टू, बजट एट अ ग्लांस,
एलोकेशन ऑफ मेजर स्कीम्स, मिनिस्ट्री वाइज एलोकेशंस। देन द फोर्थ यूनिट कवर्स द सोशो इकोनॉमिक, सोशो कल्चर इन्वायरमेंट ऑफ बिजनेस इन इंडिया। फीचर्स, इम्पॉर्टेंट रोल ऑफ द सोसाइटी, इंडियन बिजनेस गेव लीस्ट प्रायोरिटी टू सोशल इन्वायरमेंट, अलर्टनेस इन कंज्यूमर्स, एम्प्लॉई वर्कर्स अवेयरनेस, इम्पॉर्टेंस टू द सोसाइटी, चेंज्ड इंडियन बिजनेस कम्युनिटी, थ्योरी ऑफ कंज्यूमरिज्म। कंज्यूमरिज्म इज द आइडिया दैट इंक्रीजिंग द कंजम्पशन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज परचेज्ड इन द मार्केट इज ऑलवेज अ डिजायरेबल गोल एंड दैट अ पर्सन्स वेलबींग एंड हैप्पीनेस डिपेंड फंडामेंटली ऑन ऑब्टेनिंग द कंज्यूमर्स गुड्स एंड मटेरियल पोजेशन। द इम्पैक्ट ऑफ कंज्यूमरिज्म, अकॉर्डिंग टू कनेशियन माइक्रो इकोनॉमिक्स, बूस्टिंग कंज्यूमर स्पेंडिंग थ्रू फिजिकल एंड मॉनिटरी पॉलिसी इज अ प्राइमरी टारगेट फॉर इकोनॉमिक पॉलिसी मेकर्स। कंज्यूमरिज्म व्यूज द कंज्यूमर एज द टारगेट ऑफ इकोनॉमिक पॉलिसी एंड अ कैश काउ फॉर द बिजनेस सेक्टर विद द सोल बिलीव दैट इंक्रीजिंग कंजम्पशन बेनिफिट द इकोनॉमी। कॉन्स्पिशियस कंजम्पशन एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस। प्रॉब्लम्स इन द चॉइस ऑफ टेक्नोलॉजी, स्कार्सिटी ऑफ कैपिटल, प्रॉब्लम ऑफ यूटिलाइजेशन, इलिटरेसी, डिफरेंट कंडीशंस, प्रॉब्लम ऑफ एब्सोलेंस, डिफरेंट कंडीशंस, प्रॉब्लम ऑफ ऑब्सोलेंस, लैक ऑफ एबल इनोवेटर्स, कैपिटल इंटेंसिव्स। सोशो कल्चर इन्वायरमेंट ऑफ बिजनेस इन इंडिया। देन नेक्स्ट इज सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ बिजनेस, इम्प्लाइज द ऑब्लिगेशन ऑफ द मैनेजमेंट ऑफ अ बिजनेस एंटरप्राइज टू प्रोटेक्ट द इंटरेस्ट ऑफ द सोसाइटी। सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ बिजनेस एंड सोशल कॉन्ट्रैक्ट। It is evident from above the social responsibility of business implies that a corporate enterprise has to serve interest other than that of the common shareholder, who of course expect that their rate of return, value or wealth should be maximized. Responsibility of shareholders. In the context of good corporate governance, a corporate enterprise must recognize the rights of shareholders and protect their interest. It should respect shareholders' right to information and respect their right to submit proposal, to vote and to ask question at the annual general body meeting. Responsibility to employees. The success of a business enterprise depends to a large extent on the morale of its employees. Employees make valuable contribution to the activities of a business organization. Responsibility to consumers. The following responsibility of business enterprise to consumers are worth mentioning. They should supply goods or service to the consumers at reasonable prices and do not try to exploit them by forming cartels. They should not supply to the consumers shoddy and unsafe products which may do harm to them. They should provide the consumers the required after sale service. They should not misinform the consumer through inappropriate and misleading advertisement. They should make arrangements for proper distribution system of their products so as to ensure that black marketing and profiteering by traders do not occur. They should acknowledge the rights of consumers to be heard and take necessary measures to redress the genuine grievances. Obligation towards the environment. The foremost responsibility of business enterprise is to ensure that they should not damage the environment, and for this purpose, they should reduce as much as possible air and water pollution by their productive activities. Respect the right of workers and other employees and take appropriate measures to ensure their safety and to improve their working condition. To provide quality health care to their employees. This marathon series ends here. Thank you.